तुलसी की पूजा सभी घरों में की जाती है। तुलसी में बहुत औषधीय गुण पाए जाते हैं, जैसे त्वचा रोग, हिचकी, सर्दी, खांसी, दमा, सर दर्द, मिर्गी, पेट के कीड़े, अरुचि, टाइफाइड और मलेरिया बुखार में आदि रोग में काम आती है। तुलसी 22 पत्ते और 20 काली मिर्च 2 कप पानी में उबालना है और चौथाई रह जाए इसमें मिश्री मिलाकर ठंडा करके मलेरिया में शीघ्र लाभ मिलता है। हाँ दोस्तों, आयुर्वेद है तो मुमकिन है। इसी तरह वीडियो देखने के लिए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों को भेजें। जय आयुर्वेदा, जय आयुर्वेदा।